First of all, very good morning, all of you. I hope you all are well. My appeal to you all that you know the pandemic is going on, so please wear the mask, follow all the SOPs. Don't go outside if it is not required, and try to avoid in a place where public gathering. Okay, you have to avoid public gathering because it may cause lots of harm to your health. Okay. Now the second thing is that second for most important thing is that I found some of you have not done the proper work. Proper work means few of you have not done the conversion that I have teach you since last week. Okay, this is not right. You have to complete all the work on your computer or share notebook. I told you everything na, maine har cheez batayi hai na aapko. Yuvraj Singh Tomar, Soumyadev and all, you have to complete all the work on your computer share notebook. जितना भी कन्वर्जन है बाइनरी टू ऑक्टल, ऑक्टल टू बाइनरी, व्हाटएवर इट इज, ओके, सारा का सारा वो कंप्यूटर फेयर नोटबुक में कंप्लीट करके आपको परसों तक दिखाना है मुझको. कोई डाउट है आज स्कूल आ सकते हैं आप. इफ यू हैव एनी डाउट यू शुड कम एंड आई विल क्लियर योर ऑल डाउट्स. ओके, आफ्टर द क्लास, जब क्लास ओवर हो जाती है, यू विल कम टू स्कूल. आई विल अवेलेबल एट स्कूल एट 1 o'clock. मैं 1 बजे तक स्कूल में ही रहता हूँ. यू विल कम, आई विल सॉर्ट आउट ऑल द प्रॉब्लम, बट इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम यू शुड लेट मी नो. ओके, this is the not a right way to do the work. Okay, I teach you each and everything, but if you are doing the work in that way, that is not acceptable at all. You have to do your work with full of diligence and full of accuracy. But I found that most of the students not done the numerical part. They skip everything. Okay, this is not right approach, because in exam everything will be asked and you will say, sir, you will not teach me. But I can tell you that I have the recording of each and everything. After every class I send you the recording as well. If you have any problem, you should go to the recording and learn it. But I know that you don't want to do anything. You just want to live with a luxurious life. Don't do any efforts. Okay. This is not acceptable at all, beta. Computer is a technical subject. Okay. And if you want to be technical, so do some efforts. Okay. Now moving on. In previous class we have to learn about how to convert binary to octal, octal to binary, decimal to octal, and octal to binary. Today we are going to discuss a new topic, that is, today's topic are based on conversion of decimal to octal, and the second is decimal to hexadecimal. And the second is convert hexadecimal to decimal number. These are the two topics which we need to cover. Okay, आज इन topics को हमें cover करना है. Got it? Today we are going to cover these two topics. हमें इन दो topics को cover करना है. Okay? Got it or not? तो सबसे पहले हम लोग cover करेंगे convert decimal into hexadecimal. Cover करेंगे decimal into hexadecimal. Okay? Our first approach is convert decimal into hexadecimal. Okay, now what we have to do, first of all tell me what is the base of decimal number system. Decimal number system ka base kya hota hai? Yes Gupta, jaldi bataiye. Zara bata. Yes, decimal number ka base kya hota hai? 10. Ha, aur hexadecimal ka base kya hota hai? Sixteen. याद रखिएगा. Very good way to answer बेटा. याद रखिएगा. अभी हम लोग सबसे पहले सीखने वाले decimal into
हेक्साडेसिमल ठीक है। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, सबसे पहले हमें उसका बेस पता होना चाहिए। याद रखिएगा बेस ऑफ हेक्साडेसिमल नंबर इज, बेस ऑफ हेक्साडेसिमल नंबर इज ऑलवेज 16। जो हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम है उसका बेस क्या होता है, 16 होता है। क्या होता है, 16 होता है। ओके, द बेस ऑफ हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम इज 16। हेलो हेलो, नमस्कार, मीटिंग नहीं है, बताइए। चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक। हेक्साडेसिमल के नंबर सिस्टम का बेस क्या होता है, 16 होता है। ओके, एक बार याद रखिएगा, याद रखिएगा जो भी रिमाइंडर है, रिमाइंडर के लिए हम लोग एक टेबल फॉलो करते हैं, एक रूल फॉलो करते हैं। याद रखिएगा ये रूल हमेशा, ऑलवेज रिमेंबर दिस रूल दैट सर जो लास्ट क्लास में टेबल बताई थी वही वाली है? नहीं, वो ऑक्टल वाली थी, ये हेक्साडेसिमल वाली है ना। यस, याद रखिएगा डेसिमल में जो नंबर होते हैं उनमें 16 पार्ट डिवाइड होते हैं। ठीक है बेटा, ऊपर मैं सारे जो है डेसिमल नंबर सिस्टम की वैल्यूज लिखता हूं, ठीक है। वन टू थ्री फोर, सॉरी 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. देखिए ये सारे नंबर किसमें लिखे हुए हैं, ये सारे नंबर लिखे हुए डेसिमल नंबर में। किसमें लिखे हुए हैं, डेसिमल नंबर में। ये सारे के सारे नंबर किसमें हैं, डेसिमल में, डेसिमल। डेसिमल में है, ठीक है।
अब बाइनरी में, अब इसको अगर हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करें, हेक्साडेसिमल यानी जिसका बेस 16 होता है, ठीक है, याद रखिएगा ये रूल याद रखिएगा कि जीरो को जीरो लिखते हैं हेक्साडेसिमल में, टू राइट जीरो टू जीरो, वन टू वन, टू टू टू, थ्री टू थ्री, फोर टू फोर, फाइव टू फाइव, सिक्स टू सिक्स, सेवन टू सेवन, एट टू एट, नाइन टू नाइन, टेन टू टेन, इलेवन टू इलेवन, ट्वेल्व टू ट्वेल्व, थर्टीन टू थर्टीन, सॉरी नाइन के बाद जो टेन है उसको लिखते हैं ए, टेन को क्या लिखते हैं ए, इलेवन को लिखते हैं बी, ट्वेल्व को लिखते हैं सी, ट्वेल्व को लिखते हैं सी, थर्टीन को लिखते हैं डी, 14 को लिखते हैं ई, और 15 को लिखते हैं एफ। ये रूल होता है बेटा हेक्साडेसिमल का, किसका रूल होता है हेक्साडेसिमल का। हेक्साडेसिमल में जब भी हम लोग रिमाइंडर लिखते हैं तो इस तरीके से लिखते हैं, ठीक है, हेक्सा एच डी, हेक्साडेसिमल में शॉर्ट में लिख दिया एच डी, हेक्साडेसिमल याद रखिएगा, जीरो को जीरो, वन को वन, टू को टू, थ्री को थ्री, यहां तक नाइन तक को सेम रहता है, टेन को ए लिखते हैं, इलेवन को बी लिखते हैं, ट्वेल्व को सी लिखते हैं, थर्टीन को डी लिखते हैं, 14 को ई लिखते हैं, 15 को एफ लिखते हैं। इसको दिमाग में बैठा लीजिए अच्छी तरीके से, बैठाया आप लोगों ने, क्योंकि इस पर बेस्ट क्वेश्चन जरूर आता है, बोर्ड में भी आ सकता है और होम एग्जाम में भी आ सकता है, ओके, तो यू हैव टू रेडी फॉर दिस, ओके। यू हैव टू प्रिपेयर्ड एंड रेडी फॉर दिस। ये बच्चों मैंने टेबल आपको भेज दिया है, इसको दिमाग में बैठा लिया आप लोगों ने, पहले बताइए, टेल मी, 10 को ए बोलते हैं, 11 को बी बोलते हैं, 12 को सी बोलते हैं, 13 को डी बोलते हैं, 14 को ई बोलते हैं, 15 को एफ बोलते हैं, दिस इज द रूल, ओके ओके, यस सर। इसको कहीं नोट डाउन करना, नोट डाउन कर लीजिए। अब मैं आपको कुछ छोटा सा क्वेश्चन दे रहा हूं, इसको करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सपोज कोई नंबर है, वन ट्वेंटी फाइव, ये डेसिमल में है, इसको आपको कन्वर्ट करना है हेक्सा डेसिमल में, यानी कि ये जो नंबर है इसका बेस 10 है, और यू हैव टू कन्वर्ट इट विद द बेस ऑफ 16। किस बेस में कन्वर्ट करना है? उस बेस में कन्वर्ट करना है जिसका बेस 16 है। क्या है? बेस 16 है। समझ में आई बात? यस सर। You have to convert with having number base 16, okay? अच्छा ये बताइए इसके लिए क्या करेंगे? कोई तरीका बताएगा? हम जनरली इस तरीके के अप्रोच के लिए क्या करते थे अक्सर? जब हम डेसिमल से ऑक्टल की तरफ जाते थे तो क्या करते थे? मल्टीप्लाई करते, डिवाइड करते थे? मल्टीप्लाई करते थे। जब हम डेसिमल से ऑक्टल की तरफ जाते थे तो मल्टीप्लाई करते थे। बहुत सही बेटा। बेटा डिवाइड करते थे हम लोग। क्या करते थे? डिवाइड और रिमाइंडर एक साथ लिखते थे, ठीक है। तो हमें कन्वर्ट करना है किसमें? हमें किसमें कन्वर्ट करना है इसको? हेक्साडेसिमल में। किसमें कन्वर्ट करना है? हेक्साडेसिमल में सबसे पहले। और डिवाइड करने का बेस चूंकि 16 है तो हमेशा किस नंबर से डिवाइड करेंगे? 16 से। किससे डिवाइड करेंगे? 16 से। 16 से, ठीक है। यहां लिखेंगे 125 और यहां लिखेंगे रिमाइंडर, ओके। डिवाइड किया 16 से। किससे डिवाइड किया? 16 से, ओके। 16 से जब डिवाइड करेंगे तो कितनी बार में जाएगा ये जरा बताएंगे आप? 16 फाइव जा 80, 16 सिक्स जा 96, 16 सेवन जा कितना होता है? टेल मी,
16 की टेबल आती बच्चों? क्यों? तो पूछ रहा हूं आपसे, 16 समझे कितना होता है? 108 नहीं होता, 112 कितना होता है? कैसे 16 जा बता रहे थे, जल्दी बताइए जरा। बिल्कुल सही, ठीक है। अगर 8 टाइम करेंगे तो 128 होगा। देखिए अगर आप 16 जा करते हैं, 16 7 जा करते हैं तो आता है 1 कितना आता है 112 112 और 16 8 जा करते हैं तो क्या आता है 128 8 जा करते हैं तो कितना आता है 128 पता किससे करेंगे 7 से करेंगे कि 8 से करेंगे तो 7 से तो जब डिवाइड करोगे तो कितना आएगा 100 यहाँ पे क्या जाएगा कितनी बार गया ये 7 टाइम्स और रिमाइंडर कितना आ जाएगा 112 में से इसको माइनस करो कितना रिमाइंडर बताइए 13 रिमाइंडर कितना आएगा 13 और 13 को हम लोग हेक्साडेसिमल की फॉर्म में क्या लिखते हैं 10 को ए लिखते हैं 11 को बी लिखते हैं 12 को सी लिखते हैं इसको क्या लिखते हैं रिमाइंडर क्या हो जाएगा डी नहीं 10 को क्या लिखते हैं ए 11 को बी 12 को सी 13 को डी क्या होगा डी ओके अब ये 16 7 से डिवाइड हो सकता है कभी कभी नहीं हो सकता ना तो लिखने का तरीका वही बड़ा इजी है सिंपली लिखेंगे ये 7 ये नीचे 7 उसके बाद लिखेंगे डी क्या लिखेंगे डी लिखेंगे ये डी ओके और बेस में क्या डाल देंगे यहाँ पे बेस में डाल देंगे ये 16 क्या डाल देंगे ये 16 ओके ये इसका फाइनल आंसर है दिस इज इज फाइनल आंसर ओके ये इसका फाइनल आंसर है इजी डिफिकल्ट ये बताइए इजी है एक क्वेश्चन नहीं करोगे आप लोग पहले मैं इसको व्हाट्सएप कर दूंगा आपको नहीं तो आप लोग कहोगे कि सर बुन मिलता नहीं क्योंकि आप लोग करते तो कुछ है नहीं फिर कॉपी में और आज जिन बच्चों का काम कंप्लीट नहीं वो स्कूल आ जाएगा कायदे से बहुत इज्जत से ठीक है मैं सारा वो कंप्लीट करा दूंगा ठीक है आइए एक क्वेश्चन तो करेंगे आप लोग यस सर एक सेकंड कर्सर कहां गया ओ हाँ एक क्वेश्चन दे रहा हूं इसको इसको करो जल्दी से 450 को कन्वर्ट करो हेक्साडेसिमल में ठीक है जल्दी करिए इसको इसकी बेस 10 है 450 है और इसका 16 जल्दी कन्वर्ट करिए कौन कर पाता है दो मिनट का टाइम देता हूं सब अच्छे कन्वर्ट करिए इसको डू इट फास्ट Thank you.
भेजा आप लोगों ने, मेरा तो आ गया आंसर। भेज दिया, भेज दिया, देखें। बेटा अभी और जा सकता था, ये गलत है, रॉन्ग। कुछ तिवारी इसको अभी और डिवाइड कर सकते थे, 16 से 28 चला था ना 16 से 1 टाइम में। रॉन्ग। और बच्चे भेजिए जल्दी से, सब लोग क्या कर रहे हैं। क्यों, क्या कर रहे हैं आप लोग बेटा, सब बच्चे क्या कर रहे हैं। सौम्यदीप क्या कर रहे हैं बेटा आप। अक्षत जल्दी भेजिए, इतना टाइम भी लगना चाहिए। और नहीं आता स्कूल आएंगे आप लोग, जिनको प्रॉब्लम हो रही है वो मुझसे पूछेंगे क्या करके, ठीक है। और युवराज सिंह तोमर आप स्कूल आइएगा, प्रॉब्लम है आपको आप स्कूल आइएगा। सर भेज दिया, देखने दो सर, भेज दिया, देखने दो, देखने दो। सही है कुशाग्र, सही है। यस मिश्रा सही है। वेदांत सही है। बेटे 12 मत लिखा करो, सिर्फ सी लिखा करो, ठीक है, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे। अली हमजा सही है बेटा, ठीक है। ये कौन है, रौनक श्रीवास्तव, ये भी सही है, गुड। सौम्यदीप बेटा तुम पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे हो कुछ, अब गुड। द आंसर इज 1C2, आंसर है इसका, आंसर इज सर और दीजिए 1C2, ओके, दिस इज द आंसर, हो गया। सर और दे दीजिए, हाँ चलो ठीक है, अगला करें क्वेश्चन। यस सर, अगला क्वेश्चन है, इसको कन्वर्ट करो जरा, 423 को कन्वर्ट करो। अब सब आप ही लोग करेंगे, सब फेयर कॉपी में सारा काम मुझे चाहिए, ओके। और जिन बच्चों को प्रॉब्लम है क्लास के बाद स्कूल आ जाए। ठीक है,
जल्दी करिए। डू इट। हाँ बेटा बेटा अभी 10 मिनट रुक लो, एग्जाम में क्या चले बैठे ही आपके। ठीक है जल्दी करिए बेटा इसको। अली हमजा वेरी गुड, अली हमजा वेरी गुड बेटा। और जल्दी जाओ सब बच्चे, जल्दी आंसर करिए। Very good. Kushagra, very good. Ho gaya? हो गया। चलिए चलिए वेरी गुड। एक और दे रहा हूँ उसको, लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद मैं आपको होमवर्क दे दूंगा, करके रखिएगा। एक क्वेश्चन में दे रहा हूँ उसको कन्वर्ट करिएगा जल्दी से। इसको कन्वर्ट करिए जल्दी से। चलिए क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, मैंने भेज दिया है। हो गया, इसको कन्वर्ट करिए जल्दी से। चलिए डू इट नाउ, इसको करिए जल्दी से। देखिए जल्दी करिए, इसका आंसर क्या निकाला आप लोगों ने। वेरी गुड यश मिश्रा, वेरी गुड। ये सारे काम फेयर नोटबुक में हो जाना चाहिए, ठीक है, बिना किसी, और जितना भी मैंने ये टेबल बनवाई थी सब कुछ फेयर नोटबुक में होना चाहिए। अली हमजा एक काम करेंगे आप, एक छोटा सा फेवर ये कर दीजिएगा, बेटा अली हमजा आपका थोड़ा गड़बड़ हो गया, रॉन्ग।
रॉन्ग, कुशाग बड़े रॉन्ग है ये, सॉल्यूशन मैं आपको भेज रहा हूँ इसका, सॉल्यूशन इसका ये रहा। ये रहा सॉल्यूशन, देखिए मैंने सॉल्यूशन भेज दिया इसका, चेक करिएगा सॉल्यूशन, दिस इज द सॉल्यूशन, यस दिस इज द सॉल्यूशन, ओके। ये सारा काम आपको कंप्यूटर से नोटबुक में करना, और जिन बच्चों को प्रॉब्लम है वो आज और कल स्कूल आ करके मुझसे जल्दी से जल्दी अपना ये सीख ले आकर के, ठीक है, जो भी डाउट्स है आपके आप पूछ सकते हैं आकर के, और सारा हुआ कंप्लीट करना कंप्यूटर पे नोटबुक के सारे कन्वर्जन, ओके। चलिए ठीक है, एक दो क्वेश्चन और आपको होमवर्क में दे देता हूँ आज का, नोट डाउन करिए सारा होमवर्क, सर इनटू बाइनरी करना है, सॉरी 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 हेक्साडेसिमल, सॉरी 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 सॉरी, ये सारे कंप्लीट करके कल मुझे मुझे सारे आज के आज मुझे वो क्लास खत्म होने के बाद करीब भेज दीजिएगा, ठीक है, जितनी भी क्लासेस हैं कन्वर्ट करके भेज दीजिएगा। यस सर, ठीक है, इसको उसको कन्वर्ट करके भेज दीजिएगा, ओके। ये आपका आज का असाइनमेंट है, ओके, समझ में आई बात। और जिन बच्चों को प्रॉब्लम है वो बच्चे मेरे पास आएंगे स्कूल, ओके, ठीक है, यस सर, चलिए ठीक है, ओके बच्चों, क्लास ओवर। थैंक यू, रिकॉर्डिंग मिल जाएगी आपको। थैंक यू सर।